अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू फैक्ट्स बाय जैगम। अल्लाह से दुआ है कि तमाम बीमारों को शिफाए कामला अता करे। इस वक्त हमारे मुल्क में सबसे बड़ी परेशानी थी कि वेंटिलेटर्स बहुत कम हैं, तो अल्लाह की रहमत से ये मसला हल हो चुका है। इससे पहले डिटेल की तरफ जाएं, आपसे रिक्वेस्ट है मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि आपको नई इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। टेक्नोलॉजी की पाकिस्तानी कंपनी पोल्टा ने बहुत बड़ा काम किया है, हम उनको खराज तहसीन पेश करते हैं। कंपनी के सीईओ ने बताया है कि उनकी कंपनी वेंटिलेटर बनाने वाली कंपनी नहीं है, अगरचे उन्होंने अपनी टीम के साथ मिलकर स्मार्ट पोर्टेबल वेंटिलेटर बनाया है जिसे सेंट्रली मॉनिटर किया जा सकता है। उन्होंने कहा है कि आम वेंटिलेटर पर बहुत से प्रॉब्लम्स आते हैं, उनको ऑपरेट करने के लिए तरबियत याफ्ता टेक्नीशियंस की ज़रूरत होती है और मौजूदा आफत की वजह से हमारे पास हॉस्पिटल्स में टेक्नीशियंस की शॉर्टेज है और मौजूदा हालात में तमाम तर वसाइल को बरूए कार लाना नामुमकिन है। इसी वजह से उन्होंने कम कीमत में ऐसा सिस्टम मुतारफ़ करवाया है जो कि इंटरनेट के ज़रिए भी बहुत से वेंटिलेटर्स को एक ही जगह से मॉनिटर किया जा सकता है। डॉक्टर किसी भी मरीज़ की सूरत हाल को बराह रास्त मॉनिटर कर सकते हैं। इस वक्त पूरी दुनिया में वेंटिलेटर्स की डिमांड ज़्यादा होने से शॉर्टेजेस और कीमत बहुत ज़्यादा हो चुकी है। इंपोर्ट करने वाले वेंटिलेटर्स को बहुत सा टाइम और पैसा दरकार है और वो इंटरनेट के ज़रिए मोनेटाइज भी नहीं हो सकते, और ये काम कर दिखाया है पोल्टा कंपनी ने। और इस कंपनी ने दावा किया है कि इसी म्यार के वेंटिलेटर्स हम $2200 में फ्राहम करेंगे और कंपनी ऑन डिमांड एक महीने में 500 से लेकर 1000 तक वेंटिलेटर दस्तयाब कर सकती है। कंपनी के सीईओ अली मुर्तज़ा सोलंकी ने अपने वेंटिलेटर्स की खुसूसियात बयान करते हुए बताया है कि मरीज़ को पहुंचने वाली ऑक्सीजन, दिल की धड़कन फी मिनट, कार्बन डाइऑक्साइड का इखराज, जिस्म का दर्जा हरारत, ब्लड प्रेशर की मालूमात वेब पर फ्राहम करेगा और किसी भी जगह से मुतल्लिका डॉक्टर या टेक्नीशियन इन मालूमात को देख सकेगा और इनके मुताबिक मरीज़ की देखभाल कर सकेगा। उन्होंने कहा है कि इस वेंटिलेटर का डिज़ाइन और मॉडल पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल और डिज़ास्टर मैनेजमेंट को पेश कर दिया गया है। अगर माहिरीन की टीम ने इस मॉडल को मंजूर कर लिया तो वो 4 से 5 हफ्तों में 1000 तक वेंटिलेटर्स दस्तयाब कर सकते हैं। आज तक के लिए इतना ही। मज़ीद इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे साथ कीप इन टच रहें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।